ये जो आप देख रहे हैं पैनल, हम लोग ने आज इसे रिपेयरिंग करने के लिए आया हुआ था इसको। इसका जो मेन एमसीसी भी है 125 एम्पियर का है, और जो मैनुअल चेंज ओवर है वो भी 125 एम्पियर का है। और इसमें एक मोटर स्टार्टर, बाकी सारे सर्किट के एमसीबी वगैरह लगे हुए हैं। तो इसमें जो है 4 वोल्ट का एमसीबी लगा हुआ है जो कि 63 एम्पियर का है। और सर्किट के लिए हमने जो टीपी यूज किया है 3 वोल्ट का एमसीबी, वो भी 63 एम्पियर का है। और ये जो आप लोग देख रहे हैं जो एमसीबी सिंगल पोल का, ये सारे सर्किट है। जैसे हमने डिवाइड किया है, ये रेड फेस हमने बनाया हुआ है, और ये येलो और ये ब्लू फेस बनाया हुआ है। और हमने ये डीपी यूज किया हुआ है। इधर एक वेल्डिंग सेट वगैरह चलाते हैं, इसके लिए एक सॉकेट हमने लगाया हुआ है जो कि इधर नीचे है, उसके लिए हमने डीपी यूज किया है। और ये जो देख रहे हैं 16 एम्पियर के जो है टीपी, ये खाली पड़ा हुआ था, यहीं पे लगा दिया हमने। और ये जो आप देख रहे हैं सिंगल पोल का एमसीबी साइड में लगाया हमने, इसलिए ये इन्वर्टर के हैं, इसीलिए हमने इसको साइड में लगाया हुआ है। और इसके बीच मोटर स्टार्टर लगा हुआ है, 3 किटकैट लगा हुआ है, न्यूट्रल लिंक लगा हुआ है। कितने दिन से पैनल बंद पड़ा हुआ था, तो हम लोग को कस्टमर ने फ़ोन किया था, फिर हम लोग इस पैनल को रिपेयर करने के लिए आए थे। तो आप देख सकते हैं कितना सारा गंद पड़ा हुआ था अंदर, हमने फिर भी आज सफाई करके पैनल को रिपेयर किया।